गर्दन सीधा रखिए, तो इसको सारा जितना घुमा सकते हैं घुमाइए। अच्छा अच्छा एक फिर यहाँ से घुमाइए, जितना घुमा सकते हैं घुमा दीजिए। ठीक मैंने है, 2-3 फीमेल को ऐसे सर मैं ऐसे ही देती हूँ, इसी में ही फिर ट्रैक्शन भी नीड होती ट्रैक्शन दे है तो सकते हैं। फिर मैंने कहा ना, ये जो मैं आपको सिखा रहा हूँ ये ट्रैक्शन में यूज होगा। हम्म वो आपको वहाँ पे टेक्निक सिखाने का रीजन ये था कि जब आप सर्वाइकल को ट्रैक्शन देंगे तो टेक्निक वहाँ पे यूज होगा, इससे आप लोगों को सलवा के मैंने वो किया। अच्छा, ये टेस्ट जो भी सिखाया इसका अपग्रेड वर्जन है, जो भी टेस्ट मैं आपको बताऊंगा, इसको बोलते हैं सर्वाइकल प्रेशर टेस्ट। हाथ को इस तरह से लॉक करिए, कमर सीधी एकदम, गर्दन सीधी, प्रेस करिए दोनों हाथ को नीचे करके, 1 2, पेन आया, ठीक है, यानी स्ट्रेट में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब घुमाइए लेटरल साइड में, फिर उसको प्रेस करिए, 1 2, पेन आया, इस साइड भी नहीं है, अब इस साइड घुमाइए, फिर करिए 1 2, पेन आया, फाइंड आउट हो गया कहाँ पे प्रॉब्लम है, राइट साइड में, इसको सेट करेंगे, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। चलिए सीधे एकदम, ओके ना, कंफर्ट। कैसा लग रहा है आपको अभी? हल्का लगा। हल्का लग रहा है। तो घुमाइए, पेन नहीं। ठीक है सर। हो जाएगा। आवाज आया?